दोस्तों, क्या आपको दुनिया की सबसे लंबी हिचकी के बारे में पता है? अगर आपको नहीं पता है और मैं अंदाज़ा लगाने को कहूँ तो आप लोग सोच रहे होंगे 1 दिन, 2 महीने, 1 महीने, 10 महीने, बट ऐसा नहीं है। दुनिया की सबसे लंबी हिचकी 68 ईयर्स की है और जो व्यक्ति इस समय आप लोग अपनी स्क्रीन में देख रहे हैं, इनका नाम चार्ल्स ऑसबॉर्न है और इन्हीं को ही 68 ईयर्स का हिकअप्स अटैक हुआ था, जो 1922 में स्टार्ट हुआ था और 1990 में ख़त्म हुआ था। जिसके पीछे का कारण ये था कि एक बार ये बहुत भारी सामान लेकर अपने सर के बल गिर गए थे, जिसकी वजह से इनके सर की एक नस डैमेज हो गई थी और डॉक्टर्स ने ये भी बताया था कि इनके सर का जो पार्ट हिकअप्स को रिस्पॉन्ड करता है वो भी ख़राब हो गया था, जिसके कारण इनको लगभग पूरे 68 ईयर्स में 450 मिलियन हिचकियाँ आ चुकी थी।